तो इस छोटी सी लड़की को चाहिए थी अपने लिए बाइक, तो ये अपने पापा को सीधा हमारी फैक्ट्री पे लेके आ गई। इसने हमारी 49cc की इंस्टाग्राम पे रील देखी थी और इसको ये गाड़ी बहुत पसंद थी, तो ये हमारे पास आए फैक्ट्री पे। बट इनको चाहिए थी फुल असेंबल बाइक, क्योंकि हम 90% असेंबल करके देते हैं एंड इनको चाहिए थी ग्रीन कलर की बाइक। तो हमने सबसे पहले ग्रीन कलर की बाइक का बॉक्स निकाला, तो इनके आंखों के सामने हमने बाइक असेंबल करी, आगे का टायर लगाया, हैंडल टाइट किया एंड फुल्ली असेंबल कर दी। तो गाड़ी इनको बहुत पसंद आई और ये फुल असेंबल गाड़ी अपने साथ में लेके चले गए। अगर आपको ये बाइक लेनी है तो कमेंट करें 49 और आपको सारी इन्फॉर्मेशन आपकी डीएम में मिल जाएगी।